भोलाना साहब मैं ही हूँ। अरे आप कैसे प्रूव करेंगे कि आप हैं? अरे कितनी बार। अब तो कुछ करो ना सर। करेंगे, जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले आप भी तो कुछ कीजिए ना। समझ रहे ना? अब तो कुछ करना ही पड़ेगा। नया ट्रेविसिल, इसकी 14 जड़ी बूटियों का स्वादिष्ट मिश्रण गले की खराश को जल्द खत्म करे ताकि आपकी आवाज कभी ना दबी रहे। बोलो सर, क्या लोगे? चाय पानी, नाश्ता वाश्ता, मिठाई शिठाई या फिर डीवीडी प्लेयर? सर भाभी जी के लिए साड़ी यहाँ पर दूं या फिर पान वाले की दुकान पर? बोलो बोलो। ट्रेविसिल, आवाज उठेगी।